सर ये गाड़ी आई है हमारे पास ब्रेजा, कस्टमर की कंप्लेंट है भैया इसके अंदर आवाज़ आती है चलने पर घूं घूं की। तो हमने गाड़ी टेस्ट करी चला के देखिए तो गाड़ी ना लेफ्ट साइड से आवाज़ आ रही है घूं घूं की। तो ऐसे टायर हमने खोला है तो कोई आवाज़ नज़र नहीं आ रही इसके अंदर। तो हमने क्या करना है, ये जो पेचकस है ये इस तरह लगाना कान पे और ये लगाना हमने यहाँ पर इस तरह करके क्या आ रही है अंदर, जो इसके अंदर बैरिंग है उसकी आवाज़ है। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक सब्सक्राइब करें।